सीमेंट सीरीज़ की हमारी ये 7th वीडियो है। इससे पहले हम 6 वीडियो में देख चुके हैं, सीमेंट के बारे में बहुत कुछ जान चुके हैं। आज 7th पार्ट में हम देखेंगे क्वालिटी टेस्ट ऑन सीमेंट एट कंस्ट्रक्शन साइट। कंस्ट्रक्शन साइट में हमारे जो कि हम ऑन द साइट करते हैं, कौन कौन से टेस्ट करते हैं, तो इस बारे में हम आज जानेंगे। अब कौन कौन से टेस्ट होते हैं ये जान लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। तो सबसे पहले हम टेस्ट क्वालिटी के कौन कौन से होते हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहला आता है हमारा फर्स्ट में कलर टेस्ट, सेकंड में आता है हमारा प्रेजेंस ऑफ लम्स टेस्ट, थर्ड में आता है हमारा एडल्ट्रेशन टेस्ट, फोर्थ नंबर पे आएगा हमारा टेम्परेचर टेस्ट, फिफ्थ पे आता है हमारा फ्लूइड टेस्ट, सिक्स पे आता है हमारा स्ट्रेंथ टेस्ट, सेवन्थ नंबर का टेस्ट रहेगा हमारा सेटिंग टेस्ट एंड एट्थ रहेगा डेट ऑफ पैकिंग। अब ये टेस्ट जो होते हैं इनको करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है जिससे हम सीमेंट के बारे में जान सकें। अगर आपने हमारी पुरानी वीडियो नहीं देखे हैं सीमेंट सीरीज़ की तो आई बटन पे क्लिक करके वहाँ से आप पूरी वीडियो देख सकते हैं। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं हम इन टेस्ट के बारे में डिटेल में। सबसे पहले आता है हमारा कलर टेस्ट। फ्रेंड्स, कलर टेस्ट जो होता है वो एक प्रकार का ग्रे होना चाहिए। अगर ग्रे शेड में नहीं है तो ये हमारा परफेक्ट सीमेंट नहीं होता। हालांकि इसमें अगर आप डिटेल में मेरे पुराने वीडियो देखेंगे तो कलर का क्वालिटी से कोई भी असर या फिर अंतर नहीं होता। ये बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आपका ये ग्रे नहीं है या फिर ये कलर आपका चेंज है तो क्वालिटी उसकी कम हो गई होंगी। ये लाइमस्टोन पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट है हमारा प्रेजेंस ऑफ लम्स। आपको ये देखना ज़रूरी है कि सीमेंट जो है उसमें मॉइस्चर वगैरह आया हो, तो लम्स आ गए हैं तो वो देख के आपको यूज़ करना पड़ेगा कि लम्स अगर आ गए हैं। और डेट ऑफ पैकिंग वगैरह हम आगे देखेंगे कि कितना पुराना हो गया है। तो ये चीज़ें देखना आपका बहुत ज़रूरी है कि लम्स है और लम्स कितने परसेंट है, कितना लम्स है। ऐसा तो नहीं है कि आपकी सीमेंट जो है वो पूरी ख़राब हो चुकी है या फिर इतना ज़्यादा मॉइस्चर आ चुका है कि वो यूज़ करने लायक नहीं है। थर्ड देखते हैं हम एडल्ट्रेशन टेस्ट। ये जो होता है हमारा टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे हमें मतलब एडल्ट्रेशन का मतलब बोले तो कोई मिलावट तो नहीं है। तो हमें ये देखना होता है कि अगर जो हमारा सीमेंट है उसमें कहीं सैंड के पार्टिकल तो नहीं मिले हुए हैं। अगर ऐसा होता है तो हम उनको फिंगर से उठा के या हाथ से उठा के चेक कर सकते हैं कि ये फाइन है या नहीं। ये हमारा फील्ड के टेस्ट हैं। हम इसके बाद लेबोरेटरी की भी टेस्ट देखेंगे। इसके बाद आता है हमारा टेम्परेचर टेस्ट। टेम्परेचर टेस्ट जो है वो कूल होना चाहिए। और जैसे कि हमारा पैकिंग होके बैग सीमेंट आ जाता है तो टेम्परेचर का उस पर कितना इफेक्ट है, ये सब चीज़ें हमें देखना ज़रूरी होता है। इसके बाद आता है फ्लूइड टेस्ट। अगर आप जैसे कि सीमेंट है उसको पानी में डाल रहे हैं तो कुछ समय तक वो उसके पार्टिकल जो है वो ऊपर तैरना चाहिए या फिर ऊपर रहना चाहिए। अगर वो नहीं रहते हैं यानी कि सीमेंट में कुछ तो मिला हुआ है या फिर सैंड वगैरह के पार्टिकल हो सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हमारा सेटिंग टेस्ट। जो सेटिंग टाइम है वो हमारा 24 आवर्स होना चाहिए सीमेंट का। ये देखना भी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद आता है हमारा स्ट्रेंथ टेस्ट। अगर आप स्ट्रेंथ 25 mm के आप बना रहे हो तो ये इसको 7 डेज तक रखना पड़ेगा आपको। एक जो बना रहे हो आप पार्टिकल, या फिर हमारा कहना चाहिए एक लॉन्ग प्रिपेयर करके हम एक ब्लॉक बनाते हैं 25 mm × 25 mm का। तो जो 7 डेज में रखने के बाद 34 किलोग्राम का उस पर हम वेट लगाते हैं तो ये ब्रेक नहीं होना चाहिए। इसका जो साइन है हमारा फेल्यूर नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो इसकी स्ट्रेंथ वीक है। और स्ट्रेंथ के ऊपर भी मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा आगे। इसके बाद देखते हैं डेट ऑफ पैकिंग। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपकी 90 डेज़ के अंदर की पैकिंग है कि नहीं, और पैकिंग कौन सी डेट की है। क्योंकि हमारे जो वीक हैं, वीक, प्राइस और ईयर, ये सभी सीमेंट के बैग पे लिखा हुआ होता है और प्रिंट होता है। तो ये चीज़ें आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये है या नहीं। तो इन सब चीज़ों के बारे में मैं समझता हूँ, आशा करता हूँ कि आप सभी समझ गए होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, नेक्स्ट टॉपिक पे। तब तक के लिए थैंक यू।